हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो एबे मु रेडी हो लाइब्रेरी जावाई, ठीक अच्छे। आ काली प्राय तो सब यूट्यूब चैनल रे से पोस्ट रिलेटेड सब वीडियो पोस्ट करूँ कहीं आसुनी कहीं आ मोर पुणी राति शोबार आदत खराब हो गला। मत निद होनी पुणी काली लास्ट यार दुईटा कैंडी बचीला मुझे एकाथरे दुईटा जाक खाईदेली निद हवा कहीकि। आज निद तो है आज मोर सका पूरा डिजी डिजी लगुच, बांति बांति लगुच, जना नहीं मो स्लीप स्केल कौन ही गला। तो रिविजन कथा बहुत जन पचार माने मुझे इनिशियली जब पढ़ुली से सेमती करी गोटे क्लास देखुली, तापर एनसीईआरटी फॉलो करी, देन एमसीक्यू करी। एबे किंतु मु ओनली एमसीक्यू करुँची जोड़ा मत लगुच कि नाई मु भूली जाइए पार्टा आसिक ओनली से पार्टा कभर करमती कभर कर पूर्वर वे करूँ क्लास करी एनसीईआरटी पढ़ी देन क्वेश्चन करी। बाकी केमिस्ट्री यहाँ बायोलोजी ओनली केमिस्ट्री एत क्वेश्चन करूनी। केमिस्ट्री भी देखुची ऑर्गेनिक किसी भी पोर्सन करुँच क्वेश्चन ना सेमती करूनी कि शुभुव कि ना मुझे जानी आ रूममेट ना बोली मुझे बस बस वीडियो बनई दूसरी। एबे पहाजरे गला बेले जिते भी कर सब खड़ शुभुची से काली वाला वीडियो रे इंट्रो स्किप कर देती कहीं इंट्रो वाला वीडियोटा खड़ शुभुला से कौन ही रिविजन तो एमती चलती। बाकी यार किसी भरोसा नहीं कौन कहती से जो पोस्टिंग तो देखिए समस्ते तो ये कौन जागिगला भाया लगुच जदि किसी पुणी हुए स्ट्राइक तो रेगुलाली हो ही चली। बाकी इलेक्शन पाखक आसला जदि किसी इम्पैक्ट पकेब बाहरी ही जाओ बहुत दिन हो गला जिनस को जून रे ही एलटीआर एग्जाम थिला एग्जाम सरिया गोटे वर्ष हो गला बाहर तो 2 वर्ष उपर कहीं तार प्री भी होता मेन भी होता तो टाइम तो लगी। आउ एसएसबी तो को बोधे 23 तो सी तो पूरा बहुत दिन ही हो गला तो बाहर जाऊँ आ मुझे लाइब्रेरी जावाई रेडी हो देखिए। बाकी काली से जो खाई कैंडी खाइला चार्ट जीपीटी को पचारि दीटा खाइले कि हम कि डिजी डिजी लगुच देखिए जहाँ हम हम बाहर मन को लेके आसबि कहीं छुट्टी प्रबल झड़ुचे आबे मो छुट्टी बढ़ी भी गला कि श्रावण मास चलती बोली काटि पारुनी सरी जाऊ श्रावण काटि बाकी मुझे चलि लाइब्रेरी जी आम आखि भी केमती देखा देख मदुआ भाया देखा कहीं ना शोबा ठीक होनी। आसली लाइब्रेरी आज पूरा सका सका माने से 10 पाखापाखि से टाइम जाइली आसली डायरेक्ट 9 आजिकल बहुत ब्रीथिंग प्रोब्लेम होती मत एक्चुअली देखा पड़ो डॉक्टर को। बाकी ये जो भी क्लिप एवं करुँच खड़ शुभुचे मत लगे मे भी इयरफोन कनेक्ट कला हूँ खड़ शुभुचे आज से काढ़ी मो ब्लूटूथ भी खराब हो जाए मत ये ही यूज करा पड़े तो कहीं कहीपर माने कहीपरि तो ये सब तो देखी थे आज ओडिया ट्रिक सार भी छाड़ी काली चंद्र सार भी छाड़ी एक्चुअली जदि बाहर नाला ताल कही दे था कि इयर किसी आसबनी जोटा भी गोटे जेन्युइन कंसर्न कहीं बहुत पिला बहुत एग्जाम स्किप करदे आरआई हो सीजीएल हो मोर तो जीएस वीक टिके बाकी एक्चुअली जो मैंने जीएस रे भी स्ट्रंग से भी पकई पारि मैं भी पकई मुझे एक गध गोटे पकई नी मो भाया किसी जन थे मैंने गध कहनी आप मुझे मो भाया किसी जन थे जो मैंने ओनली टीचिंग भरोसा बसते तो से बहुत ब्रीथिंग प्रोब्लेम हो चली ऊपर को कुछ खास सेमती है खाली आम लाइब्रेरी आज गोटे साइड नॉर्मल वाला थिला सेटा भी केबिन बनीगला तो से गोटे आज सीरीज देखुचे कहीं मिछ तो कहबी कि पूरा दिन बसिक पढ़ुची बोली जोटा कि करूनी तो गोटे सीरीज देखुची
ए गुड गर्ल्स गाइड टू मर्डर मे बी। तो जो मैंने वेन्सडे देखिथे से जो यूनिट हो तार यहाँ तो मत भल लगे से देखुची मु देखी माने मु पूरा घुसी जाए 3टा एपिसोड सारी देती बसिक से 40 मिनिट्स वाला एबे गले आउ 3टा चटक से सारिदेवी मुझे चलिए आउ प्रोब्लेम भी होची जेहेतु मु श्रावण करुँची बाहर खाइबार प्रोब्लेम हो मत मशरूम खाइबिनी ना तो से हिसाब से होटेल गुड़ाक भी देखिए खाया पड़े एवं मुझे भावुँ खावा बनईबी आ घर को कह मत अरुआ चाउल डाली वगैरह सब पठेदेवे गरीबी हद पार करगला मंथ एंड जापे चलिए गाइस आज चली पुणी सका आज आम ना नुआ लाइब्रेरी बनौची है नुआ लाइब्रेरी बन मैंने गोटे रूम जोड़ा बेंच डेस्क थी केबिन बनौची तो आज सीट देखिबार अच्छे तो से जल्दी बाहर जाइए बाकी काली राति मत पुणी एंजाइटी अटैक आसी तो मत पुणी टे जना ना कौन हो मेडिटेशन करा पड़ो पूर्व सका डेली सका मंदिर जाऊली ना सीटी बसुली टे ठीक लगुला एवं तो गधर परम स्टेज रे अच्छी तो मुझे करू ही ना सेमती देखिया कौन या कर जहाँ जमी कर बंचीगले एग्जाम तो बहुत चलिए कि लाइब्रेरी आसबि डायरेक्ट लंच आवर रे कौन बन खाई जी ब्रेकफास्ट कदली खाई देखी आ देखिए जदि हम बिस्किट की जो फ्रूट्स ही कहीं खाइबे बाहर खाइबा प्रिफर करूनी 2 दिन है अधिक दिन नहीं जब चलली बाय।